तो काफ़ी दिनों से मेरा बहुत ज़्यादा मन कर रहा था कि मैं किसी पीसफुल लोकेशन में जाऊं और उसे एक्सप्लोर करूं। तो इसी एक सोच के साथ हम भी निकल पड़ते हैं एक बहुत ही ज़्यादा पीसफुल जगह जो कि मेरे घर से अराउंड 30 किलोमीटर्स दूर है। तो ये सेकंड टाइम है जो मैं इस जगह को विज़िट कर रही हूँ। लास्ट टाइम मैं 2021 में आई थी एंड अब 2023 में आई हूँ। तो आज हम आए हैं माल देवता वाटरफॉल्स के। सच में इतना सुंदर था ना कि मैं बता नहीं सकती। यहाँ का पानी इतना क्लियर था ना, जैसे मैंने हाथ में लिया मुझे इतना ठंडा एंड बहुत अच्छा महसूस किया। और आपको पता है यहाँ पे सब लोग नहा भी रहे थे पानी में। मेरा भी बहुत मन कर रहा था बट फिर मुझे बहुत तेज़ से भूख लग जाती है और हम निकल पड़ते हैं कैफ़े की तरफ। एंड आपको पता है मेरा आज बहुत ज़्यादा मन कर रहा था कॉर्न चाट खाने का, तो मैंने अपने लिए स्पेशली कॉर्न चाट मंगाई थी एंड वो सच में बहुत टेस्टी थी। मैंने जो स्ट्रॉबेरी आइस क्रशर मंगाया था वो इतना ज़्यादा ठंडा था ना कि मैं पी ही नहीं पाई, तो फिर मैंने कार पे चलते चलते पिया। Thank you for watching this vlog. Bye bye. Subscribe for more.